हेलो गाइस, आप सभी को फिर स्वागत है मेरी चैनल में। आज सवेरे ही सवेरे एक भैया ने इंफॉर्मेशन किया है कि नदी गंदा है बोल के, इसलिए मैं नदी जा रहा हूँ। परस मेरा वीडियो होगा कि जब नदी गंदा में मैं वीडियो बना रहा हूँ। मेरे साथ एक भाई कैमरामैन जा रहा है क्योंकि उतने का सच था, मुख भी नहीं धुला के आया है। नहीं तो जल्दी नहीं जाएगा, नदी फिर फ्रेश हो जाएगा। अगर नदी फ्रेश होने से नहीं मिलते हैं तो देखते हैं आज मिलता है कि नहीं मिलते हैं। ये भाई हम दोनों, ये आज का कैमरामैन भाई। नदी देखो ऐसा गंदा है, इसीलिए हम लोग जा रहे हैं जाल मारने। तो ऐसे गंदा होने से मिलता है। अभी देखते हैं, बहुत इंटरेस्टिंग होगा आज का वीडियो। कितना मिलता है आप सभी को मैं दिखाता हूँ। थोड़ा पसीना निकल गया क्योंकि बहुत दूर है, फिर से ऐसे दूर आते रहता है हर समय, क्योंकि हमारा इधर में इतना सामने नहीं नदी। नदी जाने के लिए इतना आसान बात नहीं है। तो हम जब भी वीडियो बनाते हैं मेरा बहुत तकलीफ रहता है। इतना मेहनत करना पड़ता है कि यहाँ में चल चल के दिमाग ख़राब हो जाता है, क्योंकि हालत ऐसे ख़राब हो जाता है कि आप सुबह कोई 5-6 किलोमीटर चलेगा, फिर आएगा 6 किलोमीटर जैसे चलेगा, उसमें पूरा परेशान हो जाता है, बदन थक जाता है। इसलिए अभी देखते हैं, अभी तो हम लोग 10 किलोमीटर दूर जाएगा। यहाँ तक तो 5 किलोमीटर ठीक है, यहाँ से फिर ऊपर और ऊपर जाल मार के जाना है। तो वहाँ से फिर आना है। हम लोग आते आते शाम का शायद 4 बज जाएगा होगा। तो हम लोग थोड़ा गलती हो गया, चावल भी नहीं लाया। तो जो होगा देखते हैं। लकीली बाइक को लाइटर लेके आने दिए, वापस जाके सिर्फ लाइटर लेके आया है। तो जो होगा मछली मिलने से वैसे जला के खा के वापस जाना पड़ेगा। हम लोग यहाँ से क्रॉस करके जाएगा, इसी जगह में भी मरेगा, ऊपर में भी मरेगा। तो हम लोग आज डेंजर जोन जगह जा रहे हैं, बहुत रिक्स है वो जगह में। हम लोग का विलेज का अंदर रेड जोन में गिरते हैं, डेंजर जोन है। अगर भी हम लोग आज ऊपर जाके जाल मार के आते हैं, क्योंकि आप सभी के लिए मैं जा रहा हूँ। बदन तो पूरा मेरा बुखार भी हो गया, बहुत दिन से बुखार होते रहता था। अभी फिलहाल नदी जा रहा है, इसलिए मेरा आवाज़ भी चेंज हो गया। ये हमारा विलेज का इंजन पीस है। फर्स्ट वीडियो में देखा होगा, यही था। हम लोग नदी पहुँच गया, तो यहाँ से शुरू ऊपर जाएगा। तो अभी देखते हैं मिलता है कि नहीं मिलता है। मेरा ऐसा तो मिलना चाहिए, ऐसे मिलता है। हम जब नदी गंदा होने से हम लोग का यही जाल होता है, जाल अलग होता है। जब नदी फ्रेश होने से उसका जाल अलग होता है, वहाँ से ये वाला जाल यूज़ करेगा।
इमिग्रेशन फर्स्ट एक फिश मिला है, अभी देखते हैं और मिलता है कि नहीं। ये भी बाहर से घुसे, ऊपर में मिलेगा। ये देखिए,
आप लोग। अभी तक बराला नहीं मिला है। अभी देखते रहिएगा, बराला भी मिलते ही जाएगा हमको। ओके इधर पे है। मेरा भैया अजगर को देख के डर चुका है, ये देखो चिल्ला के भागा है। अब हम आपको अजगर को दिखाएगा, तो आप देख ही सकता होगा अजगर, ये देख रहा है। मैं थोड़ा पास ले जाकर दिखाता हूँ आपको। ये देखो अजगर, ये रहा अजगर। हमारे यहाँ इसे तब बिरम कहते हैं। आपको हम पास से दिखा रहा है। हम लोग अभी वापस जा रहे हैं क्योंकि हमारा जो कैमरामैन है वो थोड़ा ज़्यादा बुखार ज़्यादा हो गया उसका, और हम लोग सुबह कुछ भी नहीं खाने का ज़्यादा भूख लगने का वापस जा रहे हैं। हम जहाँ हम लोग का मंजिल था वहाँ तक नहीं पहुँच पाए क्योंकि उधर पहुँचेगा बोलने से और ज़्यादा हम लोग टाइम टेकिंग होगा और ज़्यादा जाना पड़ेगा। इसलिए हम लोग, मेरा भी तबीयत थोड़ा ठीक नहीं है और मेरा कैमरामैन का जो तबीयत है वो थोड़ा ज़्यादा बुखार है, इसलिए हम वापस ले जा रहे हैं। तो कोई नहीं, आज हम लोग को ज़्यादा नहीं मिला है। जब कभी दिन नदी जब गंदा होगा तो मैं तब दिखाता हूँ। मेरा तो एक्चुअली मंजिल टारगेट यही था कि हम बड़ा मछली पकड़ने का था, तंगेर पकड़ने का था, और नए बोलने से 10 से 15 किलो का होता है वो मछली हम लोग को यहाँ में सबसे तेज मछली में गिना जाता है। हर किसी यहाँ में जो जाल मारने आता है वही टारगेट करके आता है, एक तंगेर लेके जाना है, ऐसा एक टारगेट करते हैं। तो कोई दिन हम जब नदी गंदा होगा, हम इधर कुछ मौका मिलता है तो आपको ये दिखाओ।